बिग न्यूज पर आप जुड़ चुके हैं साक्षी सोनी के साथ। इस वक्त आप देख सकते हैं यहाँ पर एक क्रेन खड़ी है, पीला पंजा जिसे कहा जाता है, वो यहाँ पर चल रहा है। आप लगातार देख रहे हैं यहाँ पर जो है काफी लोग इकट्ठे हो चुके हैं। इसके पीछे का कारण है यहाँ पर अवैध निर्माण जो किया गया है, अतिक्रमण जो हो रहा है, उसको नगर निगम की टीम जो है वो तोड़ रही है। यहाँ पर आप देख रहे हैं लगातार यहाँ पर नगर निगम की टीम और जो लोगों के बीच में बहस जारी है। किस कारण से बहस हो रही है, एक बार ये जान लेते हैं। यहाँ पे कई सालों से कूड़ा गिरता है। जब मैं स्वच्छ भारत ऐप पे इसको डालता हूँ तब ये कूड़ा उठाने आते हैं और वो भी फिर भी नहीं उठाते ये। अब ये रैंप इन्होंने तोड़े विदाउट एनी नोटिस। ठीक है, आप इस रोड पे जाओ, सारा यहाँ कब्जा है, पूरी रोड बंद है, एक साइड ब्लॉक है पूरी। ठीक है, लेकिन वहाँ पे कार्रवाई नहीं कर रहे। विदाउट एनी नोटिस इन्होंने मेरा ये तोड़ा है। अब मेरी कार खड़ी है, अगर मेरे को भी इमरजेंसी हो, मेरे को जाना हो, हॉस्पिटल जाना हो मेरे को भी, तो मेरी गाड़ी को अंदर कैसे करें, उसका समाधान बताओ। यानी कि आपको नोटिस नहीं दिया गया? नोटिस नहीं दिया गया। सडन ये मेरे घर पे ये गाड़ी अंदर करने के लिए बनाया गया और कोई वजह नहीं है हमारी बनाने की। हमने क्या कब्जा किया है? देखो, कोई बाहर छज्जा है मेरा बाहर, कोई छज्जा है तो बताओ मेरे घर के बाहर। ये सिर्फ गाड़ी अंदर, गाड़ी कैसे रखूं? इन्होंने 1 मिनट लगाया, इन्होंने 1 मिनट लगाया। 30-40 हजार रुपए इसके ऊपर बनवाने में लगते हैं। में लग जाएगा 30-40 हजार रुपया। ये कूड़ा का समाधान, ये पूरी रोड यहाँ से आप चलो, ये कूड़ा डाल रहे मेरे घर के आगे, कोई पूछने वाला नहीं है। पूरी रोड पे ब्लॉकेज है, एक साइड चल रही है और जाम लगता है सारा दिन। उसके लिए इन्होंने कोई इलाज नहीं करा। आपका जो रैंप है कितने फुट आगे था? देखो आगे के साथ इससे कम में गाड़ी अंदर नहीं जाती। एक बार आगे देखना चाहेंगे। इससे कम में गाड़ी अंदर नहीं जाती। आप देखो कितना ब्लॉक है मेरा रैंप। इससे कम करें। ये रैंप आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, घर के आगे है। कम से कम 1 हाथ की दूरी पर जो है रोड के बाहर रैंप है। इसलिए ये बनाया गया है। गाड़ी इसकी ऊंचाई को कैसे करे पूरा? गाड़ी हम तो और छोटा चाहते थे बन जाए, मगर गाड़ी अंदर ही नहीं जाती, अड़ती है नीचे से अड़ती है। ब्लॉकेज आप इस रोड पे चलो, एक बार आपको दिखाऊंगा मैं। राइट साइड पूरा ब्लॉक है, पता नहीं कितने महीने हो गए। पहले ये रोड ऊंचा था, अब ये रोड नीचे कर दिया है। अभी मेरे को इनका पता नहीं है कौन सा बंदा है यहाँ पे, कोई नोटिस नहीं है, सीधा आए हैं और तोड़ना स्टार्ट कर दिया। मेरे को आवाज आई और मैं बाहर आया हूँ कि क्या तोड़फोड़ हो रही है। ये बिल्कुल बेकार चीज है। इनके कूड़े का कोई समाधान नहीं कर रहे हैं, सिर्फ ये रैंप तोड़ने आई। ये इनको कब्जा दिख रहा है। जो ये रोड पूरी सारी हमारी गंदगी से भरी हुई है वो नहीं दिख रही है इनको। ये नगर निगम के अंडर नहीं आता। हाँ जी, अगर जैसे रैंप बनाया है, हाँ जी, ये रैंप बनाया है ना, ये अंदर की साइड भी तो बन सकता है। आप रोड पे बनाओगे तो तोड़ेंगे ही भाई साहब। आप एक तोड़ेंगे ही। आप सेक्टर, अगर आप बनाएंगे, आप ये देखिए, सेक्टर में जाते हो आप, 13 सेक्टर जितने भी है सब बोलेंगे। सेक्टर में आप अंदर की साइड को बनाए ना, रैंप बनाते हो, आप बाहर की सड़क को क्यों रोक रहे हो? आप नगर निगम से हो? कहीं से भी हूँ मैं। आप सेक्टर 13 में गए हो? सेक्टर 13 में गए हो? मैं वाल्मीकि समाज से हूँ। सेक्टर 13 में आप गए हो? लंबी बात मत कर यार, कर लेंगे अपन। अब ऐसा जी, अगर इसी प्रकार ये रोकेंगे तो सारे के सारे मतलब सड़क रोक लेंगे। ये अगर रैंप बनाना है तो ये अपनी अंदर की साइड को बना ले। गाड़ी बनाने के लिए कोई दिक्कत नहीं। कूड़े को कवरेज करो। आप कूड़े का तोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत को नहीं। जो कूड़ा हटवाओ, आप निगम वाले वो निगम की जिम्मेदारी है। ये कूड़ा गिरेगा भाई, कड़े गिरा और के बाहर गिर का लगाते, तेरे घर में गिर लेगा कूड़ा। बात तो देखिए बिल्कुल जायज है। अगर हम बात करें यहाँ पर अतिक्रमण हटवाने की, एक तरफ जो लोगों के द्वारा बार बार कहा जाता है कि अतिक्रमण ज्यादा हो गया है और रोड के ऊपर जो रैंप बने हुए हैं उनको तोड़ा जाए, नगर निगम क्यों कुछ नहीं कर रही, तो इसी के लिए आज जो है पीला पंजा चलाया गया है। जनता की ही बात ऊपर रख करके जो बाहर रोड पर रैंप बने हुए हैं वो तोड़े जा रहे हैं। भाई बात तो बिल्कुल जायज है, रोड के ऊपर आप रैंप नहीं बनवा सकते क्योंकि आप ये जो रोड देख पा रहे हैं बिल्कुल छोटी सी है। अगर इसके अंदर 2 गाड़ी यहाँ पर दिखाओ तो 2 गाड़ी की भी जगह नहीं है। अगर साथ के अंदर गुजरती है तो 2 गाड़ियां भी अटक जाती है। और मैं आपको बताना चाहूंगी इस वक्त मैं कहाँ पर मौजूद हूँ। इस वक्त आप देख सकते हैं, अगर सब्जी मंडी चौक से आप थोड़ा सा आगे आएंगे तो यहाँ पर 2 गलियां जाती हैं, उसी गली के अंदर मैं मौजूद हूँ। थोड़ा सा और आगे आपको लेकर के चलती और दिखाते हैं आपको कि किस तरीके से जो है पीला पंजा लगातार यहाँ पर चल रहा है। पूरी की पूरी रोड देखिए आप। अभी अपने घर से बाहर निकल गए हैं। रोड की अगर बात करूं, रोड देख सकते हैं आप, ज्यादा चौड़ी नहीं है,
ज्यादा चौड़ी नहीं है। इसी की वजह से जो है यहाँ पर शाम के टाइम पर ज्यादा जाम लग जाता है। जाम लगने की वजह से यातायात ठप हो जाता है और लगातार यहाँ पर जो है लोगों को इंतजार करना पड़ता है। जाम से छुटकारा पाने के लिए ही नगर निगम की टीम ने जो है यहाँ पर अतिक्रमण हटाने का काम लगातार शुरू किया है। लेकिन यहाँ पर एक विचार करने वाली बात ये है कि नगर निगम के द्वारा कोई नोटिस नहीं दिया गया। ये बात बिल्कुल गलत है। कम से कम नोटिस देना चाहिए। अगर किसी का कोई सामान बाहर पड़ा हो या फिर कोई व्हीकल बाहर पड़ा हो तो उसको कोई हानि ना पहुंचे। क्योंकि अभी पीछे जो हमने बात की, उनका कहना था कि मेरी गाड़ी बाहर खड़ी थी, एकदम से मुझे तोड़ने की आवाज आई।